चलो देखते हैं दोस्तों कौन से देश का लाइटर इस आइसक्रीम को पूरा जला पाता है। सबसे पहले बारी आती है ऑस्ट्रेलिया के लाइटर की। ये क्या दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया का लाइटर तो आइसक्रीम को थोड़ा ही जला पाया। चलो कोई बात नहीं। अब बारी आती है चीन के लाइटर की। ये क्या दोस्तों, चीन का लाइटर भी आइसक्रीम को थोड़ा ही जला पाया। चलो कोई बात नहीं। अब बारी आती है अपने प्यारे इंडिया के लाइटर की। लेकिन वह देखने से पहले दोस्तों आप लड़कियों को तो खूब भर भर के लाइक करते हो। चलो आज देखते हैं अपनी प्यारी माँ के लिए कौन कौन इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करता है और कमेंट में आई लव मान लिखता है। और अगर आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके रिमिक्स पर क्लिक करके यूज दिस साउंड पर 2 सेकंड के लिए टैप करोगे तो कुछ ऐसा मैजिक होगा। आखिर में इंडिया